Hello students, how's you all? Expecting that you all are good and enjoying your studies there. Today I am going to start a new topic of your grammar section, that is subject verb agreement. And through this video I am going to tell you what is the relationship of a subject with its verb and how the verb is used with the particular subject in a correct manner. So starting with the video, first I am going to tell you what is the definition or the meaning of the subject verb agreement. So starting with the definition, the verb must agree with its subject in number and person. So here through this first line I am telling you that the verb in a sentence, the verb must always agree with its सब्जेक्ट, यानी वर्ब जो होती है सेंटेंस में उसको हमेशा उसके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग होना चाहिए. सब्जेक्ट हियर मीन्स द नंबर एंड द पर्सन. नंबर मीन्स सिंगुलर नंबर और द प्लूरल नंबर सब्जेक्ट, एंड पर्सन फर्स्ट पर्सन, सेकेंड पर्सन और द थर्ड पर्सन प्रोनाउन. क्लियर? सो द वर्ब शुड ऑलवेज एग्री विथ इट्स सब्जेक्ट इन नंबर एंड पर्सन. तो वर्ब हमेशा सब्जेक्ट के नंबर और उसके पर्सन के अकॉर्डिंग ही यूज़ की जाती है सेंटेंस में. लाइक इफ़ अ सब्जेक्ट इज़ सिंगुलर इन नंबर देन द वर्ब शुड बी इन सिंगुलर नंबर, एंड इफ़ द सब्जेक्ट इज़ प्लूरल देन द वर्ब शुड ऑलवेज बी इन प्लूरल फॉर्म. क्लियर? सो इट इज़ अ जनरल रूल. फॉर टेकिंग एन एग्जाम्पल, फर्स्ट एग्जाम्पल हियर आई एम गिविंग यू दैट आई एम प्लेइंग. हियर आई इज़ यूज्ड, आई इज़ सब्जेक्ट एंड am as a helping verb is used with I. I is singular subject, that's why am is used. In the next sentence, they are playing. They is a plural subject, that's why are as a helping verb. It is a plural form of verb, that's why are is used with they. Next is he is playing. He is singular subject and I is also singular verb, that's why is used after singular subject he. So in short we can say that here note is also given to clarify the meaning of the subject and verb. So here with the help of note I am going to explain once again that generally singular subject take singular verbs, singular subject takes singular verbs and plural subject takes plural verbs after them. It means maximum or generally होता क्या है, sentence में singular subject अगर होता है, as a subject अगर singular है वो, तो verb हमेशा singular होती है. लेकिन अगर subject plural होता है तो verb भी plural ही होगी. ये general rule है. Next here I am going to give you some general rules regarding subject with subject verb agreement. So students, I told you that verbs should always be according to the number and the person of the subject. Rule number first is when subject part of a sentence is connected with different nouns, the verb must agree with the head word of the sentence. It means agar subject part sentence ka subject part jo hota hai wo डिफरेंट नाउन से, कई तरह के नाउन से कनेक्टेड रहता है. क्लियर? सब्जेक्ट अगर है, सब्जेक्ट पार्ट ऑफ द सेंटेंस, सब्जेक्ट पार्ट है अगर सेंटेंस का और वो डिफरेंट नाउन से कनेक्टेड है, तो वर्ब किसके अकॉर्डिंग यूज़ होगी? वर्ब मस्ट एग्री विद द हेड वर्ड. इट मीन्स द हेड वर्ड ऑफ द सेंटेंस, चाहे कितने भी नाउन्स क्यों ना कनेक्टेड हों सेंटेंस में सब्जेक्ट पार्ट से, बट वर्ब किसके अकॉर्डिंग होगी? हेड वर्ड ऑफ द सेंटेंस. टेकिंग द एग्जाम्पल, the example number first is the price of food articles in all countries is shooting up. So here we can see that the price is first word, of which food articles countries, here three things or you can say three nouns are given and it is connected with different, this subject of the sentence is connected with different nouns, but the verb is here, the verb is used and it is according to the head word. Head word is the price. Price जो होता है वो हमेशा singular use किया जाता है, इसीलिए is
यूज़ किया गया है, क्यों? क्योंकि ये द प्राइस एज अ हेडवर्ड जो है इसके अकॉर्डिंग यूज़ किया गया है. सेकेंड है, द पीपल लिविंग इन दिस एरिया हैव नो एजुकेशन. इट मीन्स द पीपल लिविंग इन दिस एरिया हैव नो एजुकेशन. दो नाउन यूज़ की गई है, पीपल एंड एरिया, और ये कनेक्टेड है हेडवर्ड से, एंड हेडवर्ड इज़ द पीपल, दैट्स वाई हैव इज़ यूज्ड. इसीलिए हैव यूज़ किया गया. हैव क्या होता है? प्लूरल वर्ब है, और पीपल हमेशा प्लूरल के रूप में यूज़ किया जाता है. सो अकॉर्डिंग टू द रूल, इट इज़ क्लियर दैट द सब्जेक्ट पार्ट ऑफ द सेंटेंस, इफ़ अ सब्जेक्ट पार्ट ऑफ द सेंटेंस इज कनेक्टेड विद डिफरेंट टाइप्स ऑफ नाउन्स, द वर्ब मस्ट ऑलवेज एग्री विद इट्स हेड वर्ड. क्लियर? सो दिस इज द फर्स्ट रूल. नाउ कमिंग टू द सेकेंड रूल, रूल नंबर सेकेंड इज सेइंग दैट व्हेन इन अ सेंटेंस एनी नाउन और प्रोनाउन इज कनेक्टेड विद प्रेपोजिशंस, दिस इज एन इम्पॉर्टेंट रूल. सो ट्राई टू अंडरस्टैंड इट वेल. When in a sentence any noun or pronoun is connected with any preposition, like with, along, with, to, with, together, with, like, etc., then the verb must agree with the first subject of the sentence. Yani rule number second kya keh raha hai? Iske according, agar sentence किसी नाउन या प्रोनाउन से कनेक्टेड, सेंटेंस का नाउन या प्रोनाउन किसी प्रेपोजिशन से कनेक्टेड है, और वो प्रेपोजिशन कौन कौन सी हो सकती है? विथ हो सकती है, अलोंग विथ हो सकती है, टुगेदर विथ हो सकती है, या फिर लाइक हो सकती है. अगर इन प्रेपोजिशन से सेंटेंस का हेडवर्ड नाउन और प्रोनाउन कनेक्टेड है, देन द वर्ब मस्ट एग्री विद द फर्स्ट सब्जेक्ट ऑफ द सेंटेंस. तो वर्ब किसके अकॉर्डिंग लगेगी? फर्स्ट सब्जेक्ट ऑफ द सेंटेंस. सब्जेक्ट सेंटेंस का जो फर्स्ट सब्जेक्ट होगा उसके अकॉर्डिंग वर्ब यूज़ की जाएगी. सो टेकिंग द एग्जाम्पल, सीजर अलोंग विथ हिज रिलेटिव्स एंड फ्रेंड्स वॉज किल्ड. तो सेंटेंस को देखने के बाद हम ये कह सकते हैं सीजर इज कनेक्टेड विद द प्रेपोजिशन अलोंग विथ, किससे कनेक्टेड है? हिज रिलेटिव्स, हिज एंड फ्रेंड्स. सीजर जो है ये सब्जेक्ट है, और ये किससे कनेक्टेड है? पहली बात तो प्रेपोजिशन यूज़ की गई है. कौन सी प्रेपोजिशन? अलोंग विद. और किसको कनेक्ट कर रहा है? हिज रिलेटिव्स, ये एक नाउन है. हिज फ्रेंड एंड फ्रेंड्स, फ्रेंड्स भी नाउन है. तो रूल के अकॉर्डिंग अगर सेंटेंस का जो सब्जेक्ट होता है वो प्रेपोजिशन से कनेक्ट करे अदर नाउन्स या प्रोनाउंस को, तो वर्ब किसके अकॉर्डिंग लगेगी? द फर्स्ट सब्जेक्ट ऑफ द सेंटेंस. और हम ये देख सकते हैं कि फर्स्ट सब्जेक्ट क्या है? सीजर है. सीजर क्या है? सिंगुलर नाउन है. तो सिंगुलर नाउन है तो वर्ब क्या होगी? सिंगुलर होगी. क्लियर? नेक्स्ट एग्जांपल इज, महादेवी वर्मा लाइक सेवरल अदर पोएट्स हैज़ अ ग्रेट कमांड ओवर लैंग्वेज. महादेवी वर्मा लाइक से जुड़ा हुआ है क्या? अदर पोएट्स. तो हमने अगेन ये देखा कि महादेवी वर्मा है ये एक नाउन है, कॉमन नाउन है, सॉरी प्रॉपर नाउन है, एंड दिस प्रॉपर नाउन इज कनेक्टेड विद कॉमन नाउन अदर पोइट्स. किससे कनेक्टेड है? प्रपोजिशन लाइक से. रूल के अकॉर्डिंग क्या था? अगर प्रपोजिशन विद, अलोंग विद, टुगेदर विद और लाइक ये किसी भी दो नाउन्स या प्रोनाउंस को कनेक्ट करता है तो वर्ब किसके अकॉर्डिंग होगा? फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग होगा. और फर्स्ट सब्जेक्ट क्या है? महादेवी वर्मा. सिंगुलर है, दैट्स वाई द वर्ब हैज़ as a singular verb is used. Clear? Then, so rule number second is saying that when in a sentence any noun or pronoun is connected with prepositions like with, along with, together with, like, etc., then the verb must agree with the first subject of the sentence. तो अगर sentence किसी noun या pronoun use किया गया है और वो preposition with, along with, together with या like, etc., इन सब prepositions से connect कर रहा है एक दूसरे को, तो वर्ब किसके अकॉर्डिंग होगी? वर्ब शुड ऑलवेज बी एग्री विद द फर्स्ट सब्जेक्ट ऑफ द सेंटेंस. दिस इज द सेकेंड रूल. नाउ कमिंग हियर, वन एग्जाम्पल इज लेफ्ट. आई विथ माई ब्रदर्स एंड सिस्टर आई एम स्टैंडिंग आउटसाइड. आई पहला सब्जेक्ट है, इज कनेक्टेड विथ प्रेपोजिशन से कनेक्ट कर रहा है किसको? माई ब्रदर्स एंड सिस्टर्स को. क्लियर? तो आई किससे कनेक्ट कर रहा है? माई ब्रदर्स एंड सिस्टर्स को कनेक्ट कर रहा है विद से, तो इसलिए आई के अकॉर्डिंग एम को यूज़ किया गया है. क्लियर? कमिंग टू द थर्ड रूल,
थर्ड रूल इज सेइंग दैट व्हेन इन अ सेंटेंस ईच एंड एवरी इज यूज द वर्ब इज ऑलवेज बीन सिंगुलर फॉर्म. रूल नंबर थर्ड के अकॉर्डिंग क्या है? रूल नंबर थर्ड ये कहता है कि जब सेंटेंस में ईच एंड एवरी इनमें से कोई भी चीज़ आ जाए, कोई भी वर्ड आ जाए, देन द वर्ब इज यूज इन अ सिंगुलर फॉर्म. तो वर्ब कैसी होगी? हमेशा सिंगुलर फॉर्म में होगी. ये ट्राई टू ऑलवेज रिमेंबर दिस रूल दैट इफ इन अ सेंटेंस ईच एंड एवरी इज यूज देन द वर्ब शुड ऑलवेज बी इन अ सिंगुलर फॉर्म. सो टेकिंग द एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट इज ईच बॉय इज गोइंग टू स्कूल. अकॉर्डिंग टू द रूल व्हेन वर्ड ईच इज यूज वर्ब शुड ऑलवेज बी इन सिंगुलर फॉर्म. दैट्स वाई इज यूज्ड हियर. नेक्स्ट एग्जाम्पल इज ईच बॉय एंड एवरी गर्ल इज लेट. अगेन इज यूज बिकॉज अकॉर्डिंग टू द रूल व्हेन इन अ सेंटेंस ईच एंड एवरी इज यूज देन द वर्ब शुड ऑलवेज बी इन सिंगुलर फॉर्म. रूल नंबर एग्जाम्पल नंबर थर्ड इज सेइंग दैट ही क्वेरल्स विद एवरी पर्सन ही नोज. ही क्वेरल्स विद एवरी, अगेन द वर्ड एवरी इज यूज, दैट्स वाई हियर द वर्ब इज एग्रींग विद द वर्ड एवरी एंड दैट्स वाई हियर सिंगुलर वर्ब इज यूज. नोज अ सिंगुलर वर्ब हियर आफ्टर द वर्ड एवरी सिंगुलर वर्ब इज यूज. सिंगुलर वर्ब नोज इज यूज. रूल नंबर फोर्थ इज अकॉर्डिंग टू द रूल नंबर फोर्थ when in a sentence there is used as introductory subject verb must agree with its nearest noun. to rule number 4 kya kehta hai? rule number 4 ke according jab bhi kabhi sentence mein there as an introductory subject use ho. introductory subject means jo ki koi aisa cheez ho jo kisi ko introduce kara raha ho. to jab there as an introductory subject use hoga kisi sentence mein to verb kiske according hogi? uske nearest matlab sabse paas wale noun ke according. सो टेकिंग द एग्जाम्पल, एग्जाम्पल से और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएगा. फर्स्ट एग्जाम्पल है देयर इज अ बॉय. तो नियरेस्ट नाउन क्या है? वर्ब के नियरेस्ट नाउन क्या लग रहा है? बॉय. बॉय क्या है? सिंगुलर नाउन है. जब ये सिंगुलर है तो इसके अकॉर्डिंग वर्ब क्या होगा? सिंगुलर वर्ब, इसलिए इज यूज़ किया गया है. एग्जाम्पल नंबर सेकेंड देयर, अगेन इट इज़ यूज एज इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट. किसी को इंट्रोड्यूस करा रहा है, क्या बोल रहा है? देयर आर मेनी पीपल स्टैंडिंग आउटसाइड, यहाँ कई सारे लोग बाहर खड़े हैं. देयर अकॉर्डिंग टू द रूल, रूल क्या कहता है? वर्ब हमेशा किसके अकॉर्डिंग होगा? उसके पास वाले नाउन के अकॉर्डिंग. नाउन क्या है? मैनी पीपल, कई सारे पीपल है. इट मीन्स नाउन क्या है? प्लूरल है. जब नाउन प्लूरल है तो वर्ब क्या है? वर्ब भी प्लूरल है. सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के रूल के अकॉर्डिंग यही होता है कि जब सब्जेक्ट सिंगुलर होता है तो वर्ब सिंगुलर होता है, वर्ब सिंगुलर होता है, और जब सब्जेक्ट प्लूरल होता है तो वर्ब भी प्लूरल होता है. ये जनरल रूल है. कभी कभी हमें एक्सेप्शंस देखने को भी मिलते हैं, वो भी हम लोग क्लियर करेंगे आगे कुछ रूल्स में. रूल नंबर फिफ्थ है व्हेन टू नाउंस आर एडेड विथ एनी प्रीपोजिशन एंड इन केस both nouns are same, both nouns are singular, then the verb should be singular and no article is used before any noun. तो ये रूल क्या कहता है? रूल नंबर फाइव के अकॉर्डिंग जब दो नाउन, एक ही सेंटेंस में दो नाउन हो और वो किसी प्रपोजिशन से कनेक्टेड हो, और से कंडीशन क्या होगी? कंडीशन ये होगी कि जो दो नाउन्स किसी प्रपोजिशन से कनेक्ट किए गए हैं वो दो के दोनों नाउन सेम होने चाहिए और दो के दोनों ही नाउन सिंगुलर फॉर्म में होंगे. तब क्या होगा? देन द वर्ब शुड बी इन सिंगुलर फॉर्म. तो वर्ब क्या होगी? जब दोनों ही नाउन सेम होंगे और दोनों ही नाउन किसी सिंगुलर फॉर्म में होंगे तो वर्ब भी हमेशा सिंगुलर फॉर्म में होगा और उसके पहले, उन नाउन्स के पहले कभी भी कोई आर्टिकल यूज़ नहीं किया जाएगा. एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं. विलेज आफ्टर विलेज वॉज washed away. रूल के अकॉर्डिंग क्या है? जब किसी सेंटेंस में दो नाउन किसी प्रपोजिशन से कनेक्टेड हों और वो दोनों ही नाउन सेम हों, क्लियर, सिमिलर हों, तो और दोनों ही नाउन सिंगुलर हों, सेम भी हों और सिंगुलर भी हों. देखो यहाँ पे विलेजेस नहीं लिखा है, विलेज आफ्टर विलेज, क्लियर. तो दो नाउन्स किसी प्रपोजिशन से कनेक्टेड हों
और इसके साथ ही साथ दोनों नाउन सिंगुलर फॉर्म में हो तो वर्ब क्या होगी, वर्ब भी हमेशा सिंगुलर फॉर्म में होगी। क्लियर। नेक्स्ट एग्जांपल है वेव अपॉन वेव केप्ट कमिंग, वेव अपॉन वेव केप्ट कमिंग। सिमिलर एग्जाम रूल है वेव नाउन अगेन वेव नाउन इज कनेक्टेड विद द वर्ड अपॉन जो कि प्रीपोजिशन है और यहाँ पे आपने देखा वेव कहीं दोनों ही फॉर्म में प्लूरल फॉर्म में नहीं है तो रूल के अकॉर्डिंग दो नाउन्स जब किसी प्रीपोजिशन से कनेक्ट हो दोनों नाउन्स सिमिलर हो और दोनों ही नाउन्स सिंगुलर फॉर्म में हो तो वर्ब क्या होगी हमेशा सिंगुलर होती है। देखिए यहाँ पे केप्ट यूज़ किया गया है वर्ब केप्ट्स नहीं यूज़ किया गया है क्यों क्योंकि वर्ब हमेशा सिंगुलर फॉर्म में होगी। क्लियर। नेक्स्ट है रूल नंबर सिक्स। रूल नंबर सिक्स के अकॉर्डिंग व्हेन टू नाउन्स आर एडेड विद एंड कंजंक्शन एंड इट रिप्रेजेंट वन आइडिया देन द वर्ब शुड बी इन सिंगुलर फॉर्म। ये रूल मोस्ट इम्पॉर्टेंट रूल है। इस रूल के अकॉर्डिंग जब भी कभी दो नाउन्स एंड कंजंक्शन से कनेक्टेड हों, ठीक है, यानी दो नाउन्स एंड कंजंक्शन से एडेड हों और दोनों ही सेम आइडिया रिप्रेजेंट करती हूँ और सेम आइडिया आप कह सकते हो या फिर ये कह सकते हो दोनों ही एक साथ अज्यूम की जाती हूँ टेक की जाती हूँ तो वर्ब हमेशा सिंगुलर फॉर्म में यूज़ किया जाता है। टेकिंग द एग्जांपल ब्रेड एंड बटर इज माय फेवरेट। क्लियर। ब्रेड एक नाउन है बटर एक नाउन है। क्लियर। और किससे कनेक्टेड है एंड कंजंक्शन से। रूल के अकॉर्डिंग क्या है और ब्रेड और बटर को सिंगुलर एंटिटी माना जाता है। ब्रेड और बटर साथ में खाया जाता है इसलिए इसको सिंगुलर एंटिटी माना जाता है। दैट्स व्हाई वर्ब इज़ यूज्ड आफ्टर इट। सेकंड एग्जांपल इज़ द हॉर्स एंड कार। घोड़ा गाड़ी को एक साथ लिया जाता है, ठीक है, एक साथ एज्यूम किया जाता है। दैट्स व्हाई एंड इट इज़ ऑल्सो कनेक्टेड विद द वर्ब सॉरी कंजंक्शन एंड। दैट्स व्हाई हियर इज यूज्ड इस सिंगुलर वर्ब है और हॉर्स एंड कार्ट को सिंगुलर एंटिटी मानते हैं इसीलिए वर्ब इस को यूज़ किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट है एग्जांपल स्लो एंड स्टेडी विंस द रेस। सेम एग्जांपल है, सेम रूल का ही एग्जांपल है, एंड से कनेक्टेड है। स्लो एंड स्टेडी इज कनेक्टेड विथ एंड कंजंक्शन दैट्स वाई अगेन विन। यहाँ पे विन यूज़ नहीं किया गया है क्यों क्योंकि विन प्लूरल वर्ब होता है इसीलिए सिंगुलर वर्ब विंस का यूज़ किया गया है। नेक्स्ट रूल है रूल नंबर सेवन। अकॉर्डिंग टू द रूल नंबर सेवन व्हेन टू नाउन्स आर एडेड विथ एज वेल एज द वर्ब मस्ट एग्री विथ द फर्स्ट नाउन और प्रोनाउन। रूल नंबर सेवन के अकॉर्डिंग रूल क्या रूल नंबर सेवन क्या कहता है व्हेन टू नाउन्स यानी जब दो नाउन्स एडेड हों जुड़ी हुई हों किससे एज वेल एज फ्रेज से जुड़ी हुई हों तो वर्ब किसके अकॉर्डिंग होगा फर्स्ट नाउन या फिर प्रोनाउन यानी जो पहला नाउन या पहला प्रोनाउन होगा उसके अकॉर्डिंग वर्ब यूज़ की जाएगी। देखते हैं एग्जांपल के थ्रू ही एज वेल एज हिज फ्रेंड्स। तो इस एग्जांपल में दो नाउन दो प्रोनाउन्स हमें दिख रहे हैं ही एंड हिज फ्रेंड्स कनेक्टेड किससे हैं एज वेल एज से। रूल के अकॉर्डिंग क्या है जब भी कोई दो नाउन या प्रोनाउंस क्लियर नाउन या प्रोनाउंस एज वेल एज से कनेक्टेड होते हैं तो वर्ब किसके अकॉर्डिंग लगता है हमेशा फर्स्ट सब्जेक्ट या फर्स्ट नाउन या प्रोनाउन के अकॉर्डिंग। तो फर्स्ट नाउन क्या है या प्रोनाउन क्या है हमारा ही है। ही क्या है सिंगुलर सब्जेक्ट है और सिंगुलर सब्जेक्ट होने की वजह से वर्ब क्या हो गई है सिंगुलर हो गई है। क्लियर। ही के साथ इज़ यूज़ किया गया, यहाँ आर नहीं यूज़ किया गया है क्यों क्योंकि अगर एक तरह से देखा जाए तो यहाँ पे हिज फ्रेंड्स भी है। अगर बाई मिस्टेक कभी कभी हो जाता है हिज फ्रेंड्स के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे इसकी जगह आर को करेक्ट मान लेते हैं बट ये गलत है। नेक्स्ट है एग्जाम्पल एग्जाम्पल नंबर सेकेंड ऑफ द सेम रूल देयर बॉयज एज वेल एज माई ब्रदर्स देयर नहीं यहाँ पे दीज होगा दीज बॉयज एज वेल एज माई ब्रदर आर गोइंग। तो रूल के अकॉर्डिंग क्या था या दीज बॉयज है फर्स्ट नाउन या प्रोनाउन जिसको भी आप कह सकते हो दीज बॉयज पहला सब्जेक्ट है एज वेल एज से कनेक्टेड है किससे माई ब्रदर से ठीक है। तो रूल के अकॉर्डिंग क्या था वर्ब हमेशा किसके अकॉर्डिंग लगेगी फर्स्ट
नाउन या प्रोनाउन के अकॉर्डिंग. ऑफ नाउन फर्स्ट सब्जेक्ट जो है हमारा वो प्लूरल है, और जब फर्स्ट सब्जेक्ट प्लूरल है तो यहाँ पे वर्ब क्या होगी, प्लूरल होगी रूल के अकॉर्डिंग. कमिंग टू द नेक्स्ट रूल, रूल नंबर 8, विच इज सेइंग दैट इफ टू और मोर सब्जेक्ट्स आर कनेक्टेड विद ईदर और नीदर नॉर और नॉट ओनली बट ऑल्सो एंड बोथ आर डिफरेंट सब्जेक्ट्स, देन द वर्ब मस्ट एग्री विद इट्स नियरेस्ट सब्जेक्ट. रूल नंबर 8 के अकॉर्डिंग, जब भी कभी दो या दो से ज़्यादा सब्जेक्ट्स किससे कनेक्टेड हों, ईदर और से कनेक्टेड हों, नीदर नॉर से कनेक्टेड हों, और से कनेक्टेड हों, नॉट ओनली बट ऑल्सो से कनेक्टेड हों, और दोनों ही सब्जेक्ट्स जो हैं वो डिफरेंट सब्जेक्ट्स हों, सेम ना हो, तो वर्ब किसके अकॉर्डिंग रहेगी, वर्ब किस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लगेगी, उस वर्ब के जो नियरेस्ट यानी पास का सब्जेक्ट होगा उसके अकॉर्डिंग. एग्जाम्पल के थ्रू इसको और भी ज़्यादा क्लियर करते हैं. फर्स्ट एग्जाम्पल है ईदर यू और आई, ईदर से जुड़ा हुआ है यू और आई, क्लियर है, ईदर जुड़ा हुआ है यू और आई से, तो वर्ब किसके अकॉर्डिंग होगी, आई के बाद ही वर्ब यूज़ किया गया है, आई के बाद वर्ब यूज़ किया गया है, तो आई नियरेस्ट सब्जेक्ट हुआ वर्ब के, तो हमें पता है आई के बाद हमेशा एम का यूज़ किया जाता है, क्लियर, दैट्स वाई आई After I am is used. Next example is he or she is to go there. He or she, दो subjects हैं जो कि connected हैं or से rule के according, either or, neither nor, or not only but also. अगर ये सब किसी भी sentence में हैं और दो subjects को connect कर रहे हैं और दोनों ही subject different है, तो verb किसके according लगता है, हमेशा past वाले subject के according लगता है, और she सिंगुलर सब्जेक्ट है इसलिए यहाँ पे सिंगुलर वर्ब इज़ यूज़ किया गया है. नेक्स्ट रूल नंबर थर्ड, एग्जाम्पल नंबर थर्ड ऑफ द सेम रूल इज़ नीदर यू नॉर सिया इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर द लॉस. नीदर यू, हियर अगेन यू कैन सी दैट नीदर नॉर इज़ कनेक्टिंग यू और सिया. नीदर और नॉर किसको कनेक्ट करे, यू और सिया को, तो सिया नियरेस्ट सब्जेक्ट है किसके लिए, वर्ब के लिए, वर्ब के जब सबसे पास में क्या है, सिया, और सिया सिया सिंगुलर सब्जेक्ट है इसलिए हम इसका यूज़ करते हैं, क्लियर, रूल के अकॉर्डिंग. सो कभी भी सब्जेक्ट में सेंटेंस में अगर ईदर और नीदर नॉर नॉट ओनली बट ऑल्सो या फिर और ये सब ये सारे वर्ड्स मिले और सब जो दो सब्जेक्ट्स को कनेक्ट करें और दोनों ही सब्जेक्ट डिफरेंट हो, तो वर्ब किसके अकॉर्डिंग लगेगा, जो पास्ट का सब्जेक्ट होगा वर्ब के उसके अकॉर्डिंग लगेगा. नेक्स्ट है रूल नंबर 9. रूल नंबर 9 के अकॉर्डिंग, When collective noun is in subject part of a sentence, the verb should be in singular form. जब भी कभी subject sentence के subject part में collective noun का use किया जाए, collective noun का use किया गया हो, तो verb किसके according होगा, verb हमेशा singular form में होगा, clear? Collective noun अगर sentence के subject part में, हमेशा याद रखिएगा subject part में होगा तब verb singular form में होगी. ये देखिए रूल नंबर एग्जाम्पल नंबर 1 है अ बंच ऑफ कीज. बंच ऑफ कीज ये सब्जेक्ट पार्ट में आ रहा है, अ बंच ऑफ कीज, इसीलिए बंच ऑफ कीज के बाद वॉज का यूज़ किया गया है. जबकि आप सोच सकते हो कि कीज है, कीज प्लूरल है, चाबियाँ कई सारी होती हैं, कीज वर्ड प्लूरल है, इसलिए यहाँ वॉज के प्लेस पे आप वर्ब को भी करेक्ट मान सकते हो, पर वो गलत हो जाएगा. क्यों? क्योंकि रूल के अकॉर्डिंग कलेक्टिव नाउन यहाँ पे देखिए अ बंच यानी चाबियाँ तो कई सारी हैं पर गुच्छा कितना है, सिर्फ एक है. अ बंच ऑफ कीज इसीलिए यहाँ सिंगुलर वर्ब का यूज़ किया गया है. क्यों? क्योंकि गुच्छा एक ही है, सिंगुलर है, ठीक है. नेक्स्ट एग्जांपल इज अ बेवाई ऑफ लेडीज़ हैज़ डिसाइडेड टू सॉल्व द मैटर. अ बेवाई ऑफ लेडीज़ सेम है, लेडीज़ देखने के बाद आप ये सोच सकते हो कि भाई लेडीज़ है, प्लूरल है, कई सारी हैं, इसलिए यहाँ हैज़ के प्लेस पे हैव आप करेक्ट मान सकते हो, बट ये गलत हो जाएगा. क्यों? क्योंकि अ ग्रुप, एक ग्रुप है किसका, लेडीज़ का, लेडीज़ कई सारी हो सकती है लेकिन ग्रुप कितना है, सिर्फ एक है, इसलिए सिंगुलर वर्ब हैज इज यूज्ड आफ्टर कलेक्टिव नाउन अ बेवाई ऑफ लेडीज एंड अ बंच ऑफ कीज, क्लियर. नेक्स्ट रूल, रूल नंबर 10 इज सेइंग दैट द मेजॉरिटी ऑफ दिस इज अ पैटर्न. रूल नंबर 10 इज अ पैटर्न, यू हैव टू रिमेंबर इट, यू हैव टू रिकॉग्नाइज इट in a similar way as it is written in the video. द
तो मेजॉरिटी ऑफ द नाउन, मेजॉरिटी ऑफ द प्लस नाउन अगर प्लूरल फॉर्म में है देन प्लस वर्ब प्लूरल. द मीनिंग ऑफ द रूल इज, रूल नंबर 10 इज, अगर सेंटेंस के फर्स्ट पार्ट में द मेजॉरिटी ऑफ द आता है उसके बाद कोई प्लूरल नाउन आती है तो वर्ब हमेशा प्लूरल फॉर्म में होगा. एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं. रूल एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट है सेइंग दैट द मेजॉरिटी ऑफ द, रूल के अकॉर्डिंग क्या था, अगर सब्जेक्ट पार्ट में द मेजॉरिटी ऑफ द आ रहा है प्लस नाउन प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल ही होगा. द मेजॉरिटी ऑफ द पीपल, पीपल प्लूरल कंसीडर किया जाता है इसीलिए लाइक यूज़ किया गया, लाइक प्लूरल वर्ब है, लाइक द आइडिया. सेकेंड एग्जाम्पल इज सेइंग द मेजॉरिटी ऑफ द, फिर से सेंटेंस के सब्जेक्ट पार्ट में द मेजॉरिटी ऑफ द आया है. हियर अगेन गर्ल्स इज यूज, गर्ल्स क्या है, प्लूरल नाउन है इसीलिए यहाँ पे आर यूज़ किया गया है, वर्ब भी प्लूरल फॉर्म में. क्लियर? सो अकॉर्डिंग टू रूल नंबर 10 इट इज सेइंग दैट इफ इन अ सेंटेंस, इन अ सेंटेंस एट सब्जेक्ट, सब्जेक्ट प्लेस द मेजॉरिटी ऑफ द प्लस प्लूरल नाउन इज यूज देन द वर्ब शुड ऑलवेज बी इन प्लूरल फॉर्म. Coming to the rule number 11, now the according to rule number 11, when the members of family or public or audience or jury or crowd or committee are unanimous on any topic, then they are taken as singular entity and singular verb should be used. But if the members are having different doctrine, plural verb is used. So rule number 11 ke according kya hai, rule wo dekhte hain. जब मेंबर्स ऑफ द फैमिली, किसी फैमिली, पब्लिक, ऑडियंस या जूरी या फिर क्राउड या फिर कमिटी के मेंबर्स जो होते हैं वो अगर यूनानिमस, यूनानिमस मीन्स एक मत, सब एक ही बात पे सहमत हैं तो वो सिंगुलर एंटिटी माने जाते हैं, सिंगुलर माने जाते हैं, सारे ही मेंबर्स को एक सिंगुलर एंटिटी मान लिया जाता है. और जब सिंगुलर एंटिटी मान लिया जाता है तो वर्ब भी सिंगुलर यूज़ की जाती है. अगर वो यूनानिमस हैं तो, एक मत हैं तो सिंगुलर एंटिटी मानेंगे और वर्ब क्या होगी वो भी सिंगुलर होगी. लेकिन अगर वही मेंबर्स, फैमिली के मेंबर्स, पब्लिक के मेंबर्स, ऑडियंस के मेंबर्स, जूरी के मेंबर्स, क्राउड के मेंबर्स, कमिटी के मेंबर्स, ये सारे मेंबर्स किसी भी एक टॉपिक पे सबके डॉक्ट्रिन्स, सबके आइडियाज़, सबके मत डिफरेंट हैं तो वो प्लूरल एंटिटी माने जाएंगे और उनके बाद प्लूरल वर्ब का यूज़ किया जाएगा. So according to the rule number 11, taking the example so that it can be more clear to you, first example is saying that the jury has taken unanimous decision. यानी jury, यानी judges का जो group है उसमें कई सारे members हो सकते हैं तो jury, यहाँ पर word unanimous use कर दिया गया है. unanimous का मतलब सब एक मत हैं और जब member of the jury एक मत हैं तो सिंगुलर एंटिटी माने जाएंगे और सिंगुलर एंटिटी माने जाएंगे तो वर्ब क्या होगा, वर्ब भी सिंगुलर होगा. क्यों? क्योंकि ये यूनानिमस हैं किसी टॉपिक पे. ठीक है, नेक्स्ट है एग्जांपल द जूरी. अगेन फिर से देखिए, मेंबर ऑफ द जूरी ही है लेकिन वर्ब प्लूरल यूज़ की गई. क्यों? क्योंकि ये सब डिवाइडेड हैं, सबका मत एक नहीं है, सबके डॉक्ट्रिन, सबके आइडिया सिमिलर नहीं है किसी भी एक इशू पे. क्लियर? अगर ये सब डिवाइडेड व्यूज़ दे रहे हैं, आइडियाज़ दे रहे हैं तो वर्ब क्या होगी, प्लूरल हो जाएगी. लेकिन जब ये यूनानिमस होंगे किसी टॉपिक पे तो वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी. क्लियर? कमिंग टू द रूल नंबर 12, अकॉर्डिंग टू द रूल नंबर 12, डियर, शीप, फिश, स्वाइन, सालमन, इनिंग्स, ये कुछ नाउन दिए हुए हैं. इफ़ दे आर यूज सेम इन सिंगुलर, सॉरी दीज वर्ड्स आर ऑलवेज यूज सेम इन सिंगुलर एंड प्लूरल फॉर्म्स. So when they are used as singular noun, singular verb is used, but when they are used as plural nouns, plural verb is used accordingly. तो कुछ noun दिए गए हैं यहाँ पर, जैसे deer हो गया, ship हो गया, sheep हो गया, fish हो गया, swine हो गया, salmon हो गया, innings हो गई, news भी है. ये सारे words जो हैं, ये सारे nouns जो हैं, ये singular form में भी ऐसे ही रहते हैं और plural form में भी ऐसे ही रहते हैं. इनके बाद कभी भी s या es जोड़ करके इनको plural नहीं बनाया जाता है. तो ये सिंगुलर में भी सेम रहते हैं और प्लूरल में भी सेम रहते हैं. तो डिपेंड करता है कि जब इन्हें सिंगुलर फॉर्म में यूज़ किया जा रहा है तो वर्ब सिंगुलर होगी और जब इन्हें प्लूरल फॉर्म में यूज़ किया जा रहा है तो वर्ब प्लूरल होगी. एग्जांपल के थ्रू क्लियर हो सकता है ये. एग्जांपल नंबर 1 है
अ डियर वॉज किल्ड बाय द किंग. अ डियर यानी एक डियर है, एक डियर है तो ऑब्वियसली बात है सिंगुलर है, तो वर्ब क्या हो जाएगी, सिंगुलर हो जाएगी. वॉज इज़ यूज, इसीलिए वॉज यूज़ किया गया है ना कि वर. रूल नंबर सेकेंड है सेवरल डियर, कई सारे डियर हैं. जब कई सारे हो गए तो ऑब्वियसली बात है प्लूरल हो गए, और जब प्लूरल हो गए तो वर्ब, जब वो प्लूरल हो गए तो वर्ब भी प्लूरल हो जाएगी, इसीलिए वर्ब का यूज़ किया गया है. सिंगुलर नाउन सिंगुलर वर्ब, प्लूरल नाउन प्लूरल वर्ब इज़ यूज. क्लियर. अ डियर के साथ सिंगुलर वर्ब यूज़ की गई वॉज, और सेवरल डियर के साथ वर्ब वर यूज़ की गई है. क्यों? क्योंकि सेवरल डियर प्लूरल है. ठीक है, प्लूरल वर्ब के साथ प्लूरल सब्जेक्ट, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब. रूल नंबर 13, रूल नंबर 13, अकॉर्डिंग टू द रूल नंबर 13 देर आर फ्यू नाउन्स लाइक सीजर्स, स्पेक्टिकल्स, ग्लासेस, ट्राउजर्स, सॉक्स, शूज एट्सेट्रा विच हैव टू पार्ट्स विद देम एंड एस और ई एस इज ऑलवेज एडेड विद देम, सो दे टेक प्लूरल वर्ब आफ्टर देम. बट वेन अ पेयर ऑफ इज यूज बिफोर एनी ऑफ दीज नाउन्स सिंगुलर वर्ब इज यूज. रूल नंबर 13 के अकॉर्डिंग क्या है, कुछ नाउन्स ऐसी होती हैं जो हमेशा पेयर में यूज़ की जाती हैं, लाइक सीजर्स, सीजर्स के दो पार्ट्स होते हैं, स्पेक्टिकल्स दो पार्ट होते हैं, ग्लासेस दो पार्ट्स हैं, ट्राउज़र के भी दो पार्ट होते हैं, सॉक्स हमेशा दो यूज़ किए जाते हैं, शूज़ हमेशा दो यूज़ किए जाते हैं. इट मीन्स कुछ ऐसे नाउन्स होते हैं जो हमेशा पार्ट्स में, टू पार्ट्स में यूज़ किए जाते हैं, और एस या ईएस उनके साथ हमेशा जुड़ा ही हुआ होता है, तो ये प्लूरल कंसीडर किए जाते हैं ज़्यादातर. जब ये प्लूरल होते हैं तो इनके बाद वर्ब जो आती है वो भी प्लूरल होती है. लेकिन जब इन्हीं नाउन्स को के पहले अ पेयर ऑफ यूज़ कर लिया जाए, फ्रेज अ पेयर ऑफ लगा दिया जाए, तो ये सिंगुलर कंसीडर किए जाने लगते हैं, और इनके बाद वर्ब भी क्या हो जाएगी, सिंगुलर हो जाएगी. एग्जांपल के थ्रू देखिए, एग्जांपल है हिज ट्राउजर्स आर गुड. ट्राउजर्स आर गुड रूल के अकॉर्डिंग क्या था, ये हमेशा ट्राउजर्स, स्पेक्टिकल्स, सीजर्स, ग्लासेस जो भी हैं इनके बाद एस या ई एस हमेशा एड लगा रहता है, और ये हमेशा प्लूरल कंसीडर किए जाते हैं, और जब ये प्लूरल कंसीडर किए जाते हैं तो वर्ब भी क्या होगी, प्लूरल ही लगेगी. लेकिन एक्सेप्शन क्या होता है, जब इन्हीं वर्ड्स के पहले अ पेयर ऑफ का यूज़ कर लिया जाए, अ पेयर ऑफ का यूज़ कर ले, देन इसको क्या किया जाता है, तब ये कंसीडर किया जाता है, यही ट्राउज़र वर्ड कंसीडर किया जाता है सिंगुलर, और तब इसके बाद की जो वर्ब यूज़ की जाएगी वो सिंगुलर होगी. एग्जाम्पल में देखिए, अ पेयर ऑफ ट्राउजर्स, एस या ईएस लगा है लेकिन वर्ब क्या यूज़ की गई है, इज़. क्यों? क्योंकि यहाँ पे वर्ब जो यूज़ की जा रही है वो ट्राउजर्स के अकॉर्डिंग नहीं यूज़ की जा रही, वो किसके अकॉर्डिंग यूज़ की जा रही, अ पेयर ऑफ के अकॉर्डिंग. ठीक है, नेक्स्ट रूल नंबर 14, रूल नंबर 14 इज़ इन केस ऑफ नेम ऑफ एनी कंट्री व्हेन इट सिंबलाइजेस टीम वर्ब शुड बी प्लूरल, बट व्हेन इट इज़ यूज्ड फॉर द सेक ऑफ कंट्री ओनली देन सिंगुलर वर्ब इज़ यूज्ड. रूल नंबर 14 के अकॉर्डिंग क्या है, रूल ये है कि जब भी किसी कंट्री का नाम, किसी भी देश का नाम ये शो करने लगे, सिंबलाइज करने लगे कि वो एक टीम को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ऑब्वियसली बात है जब टीम को रिप्रेजेंट करेगा तो वो प्लूरल फॉर्म में होगा नाउन, और जब नाउन प्लूरल फॉर्म में होगा तो वह भी प्लूरल फॉर्म में होगा. लेकिन जब किसी कंट्री का नेम सिर्फ कंट्री के लिए यूज़ किया जा रहा है तो वो सिंगुलर एंटिटी कंसीडर किया जाता है, और वर्ब भी क्या यूज़ होती है, सिंगुलर ही यूज़ की जाती है. एग्जांपल देखिए, इंडिया हैव वन द मैच. यहाँ इस सेंटेंस को पढ़ने के बाद आप ये समझ सकते हो कि यहाँ पे वर्ड इंडिया जो है ये नेम ऑफ द कंट्री नहीं है, ये इंडिया टीम की बात की जा रही है, और जब टीम की बात की जाएगी तो प्लूरल यूज इसको कंसीडर किया जाएगा, और जब ये प्लूरल कंसीडर कर लिया जाएगा तो वर्ब भी प्लूरल ही यूज़ की जाएगी, इसीलिए हैव का यूज़ किया गया है. क्यों? क्योंकि ये नेम ऑफ द कंट्री ना होकर के नेम ऑफ द टीम, एज अ टीम रिप्रेजेंट कर रहा है. एग्जाम्पल नंबर सेकेंड क्या है, इंडिया हैज़ बीन मेकिंग प्रोग्रेस रैपिडली सिंस 1947. सेंटेंस को पढ़ करके ही समझ में आ सकता है कि यहाँ पे वर्ड इंडिया जो है इसकी मीनिंग सिर्फ और सिर्फ कंट्री के लिए है, ना कि टीम के लिए. नेम ऑफ द कंट्री है, इसीलिए यहाँ पे देखिए नेम ऑफ द कंट्री के बाद वर्ब हैज़ यूज़ की गई है. क्यों? क्योंकि जब नेम ऑफ द कंट्री होता है तो उस समय हम इसे सिंगुलर कंसीडर करते हैं, और जब नेम ऑफ द कंट्री सिंगुलर कंसीडर की जाती है तो वर्ब भी सिंगुलर फॉर्म में होती है. रूल नंबर 15 क्या है, अकॉर्डिंग टू रूल नंबर 15 यहाँ पे दो पैटर्न्स दिए हुए हैं. फर्स्ट पैटर्न इज़
द प्लस एडजेक्टिव जब पॉजिटिव डिग्री में है, प्लस उसके बाद का जो वर्ब होगा वो प्लूरल होगा। कैसे? अगर किसी सेंटेंस का स्ट्रक्चर ये है कि पहले द आ रहा है, उसके बाद एडजेक्टिव की पॉजिटिव डिग्री आ रही है, और उसके बाद का जो वर्ब होगा वो प्लूरल होगा। एग्जाम्पल देखिए, द पुअर। द ये पुअर जो है ये पॉजिटिव डिग्री है, ठीक है। पुअर, मोर पुअर, मोस्ट पुअर, ठीक है। तो द प्लस एडजेक्टिव की पॉजिटिव डिग्री यूज़ की गई है, और जब रूल के अकॉर्डिंग क्या है, द यूज़ किया जाए पॉजिटिव डिग्री एडजेक्टिव की हो, तो वर्ब क्या होता है, हमेशा प्लूरल फॉर्म में होता है, इसीलिए हैव यूज़ किया गया है, ना कि हैज़, ठीक है। नेक्स्ट रूल है, ये भी पैटर्न ही है, द प्लस नेम ऑफ लैंग्वेज। अगर किसी सेंटेंस में द है, उसके बाद किसी लैंग्वेज का नाम लिखा हुआ है, तो वर्ब हमेशा क्या होगी, प्लूरल फॉर्म में होगी। एग्जाम्पल देखिए, द इंग्लिश। देखिए ये क्यों होता है, क्योंकि द के बाद अगर नेम ऑफ द लैंग्वेज आ जाएगा, तो वो नेम ऑफ द लैंग्वेज ना कंसीडर करके कंट्री के पीपल को रिप्रेजेंट करने लगता है, द इंग्लिश, यानी इंग्लिश पीपल। और जब पीपल हो जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है, पीपल प्लूरल होता है, तो वर्ब भी क्या हो जाएगी, प्लूरल फॉर्म में हो जाएगी। एग्जाम्पल क्या है, द इंग्लिश वर क्रूएल। इंग्लिश पीपल जो थे वो क्रूएल थे, इसीलिए दैट्स वाई सो दे एक्सप्लॉइटेड अस। क्लियर? सो दीज आर सम बेसिक और जनरल रूल्स ऑफ सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। इन दिस वीडियो आई ट्राइड टू कन्वे माई मैसेज, माई नॉलेज रिगार्डिंग सब्जेक्ट वर्ब एंड एग्रीमेंट टू यू ऑल, एंड होप यू विल अंडरस्टैंड इट वेल एंड ट्राई टू लर्न द रूल्स। एंड यस, देयर इज़ अ सजेशन ऑल्सो, ट्राई टू डू लॉट्स ऑफ एक्सरसाइजेस based on subject verb agreement so that it can be more clear to you. And don't forget to give your comments through comment box. Thank you for the watching.